दोस्तों मैं निर्मल बाइक रिपेयर आपको सामने यामा की फसीनो स्कूटी आई हुई है मेरे पास सर्विस के लिए। दोस्तों मैं इसके बारे में बताता हूँ कमी क्या क्या है। दोस्तों ये देखो पूरा जस्ट से भरा है, बंदे ने कभी सर्विस कराई नहीं है, आप देख सकते हो। और दोस्तों मेन चीज़ इसका एयर फिल्टर, ये इसका एयर फिल्टर है और इसमें 5 स्क्रू पेच लगते हैं। दोस्तों ये इसका बॉक्स देखो आप कितना जस्ट से भरा हुआ है। ये देखिए दोस्तों इसका एयर फिल्टर, ये लापरवाही है दोस्तों ग्राहक से ही, कितना जस्ट वगैरह भरा हुआ है इसके अंदर। ये एयर फिल्टर साफ नहीं होगा, चेंज करना पड़ेगा। और दोस्तों ये ऑयल का कैप है, इसमें 740 ml ऑयल डलता है। इसमें ये लिखा हुआ है ऑयल का गेज। दोस्तों ये अपना 12 नंबर का नट है, जिसे गोटी लगानी पड़ती है। दोस्तों देखो खाली बूंद बूंद करके गिर रहा है इसके अंदर तेल, ऑयल है ही नहीं है इसके अंदर। आप देख सकते हैं ये कितनी लापरवाही है। दोस्तों और मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ